गली से आवाज आई, 100 रुपए में पूरा परिवार जिंदगी भर बैठकर खाइए। मैंने बाहर निकल कर देखा तो चटाई बेचने वाला था। आज मैंने सूर्यदेव से पूछा, वर्षा आती है तो आप चुप क्यों जाते हो? तो उन्होंने कहा, लेडीज के साथ कौन माथा पच्ची करे। कि बैठे हैं चैन से, अब कहीं जाना तो है नहीं, और हाथ मुंह धो लिया, अब नहाना तो है नहीं। ऐसे ढेर सारे वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक करें और